तो हाय दोस्तों, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सभी लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होने वाला है। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme Narzo N53 फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यदि आप Narzo N53 का फ़ोन यूज करते हैं और आपका स्पीकर फट गया है, चाहे आपका आवाज़ बहुत ही स्लो आ रहा है, तो मैं आपको आपके फ़ोन के कुछ ऐसे सेटिंग के बारे में बताने वाला हूँ जिसको करने के बाद आपका फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको आना अपन फ़ोन के सेटिंग में, देन यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। यहाँ पे मीडिया को आपको फुल कर देना है। यहाँ पे रिंगटोन, यहाँ पे सभी को आपको फुल कर देना है। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसे आपको कर देना है। बहुत लोगों के फ़ोन में मीडिया यहाँ पे स्लो हो जाता है, तो आवाज़ स्लो हो जाता है। अब आपको आना नीचे यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में, उसके बाद एक्सेसिबिलिटी में आना है। अब यहाँ पर आपको हियरिंग पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो दिया होगा, यह आपके फ़ोन में बंद होता है। तो आपको अपन मोबाइल की आवाज़ को बढ़ाना है, तो इसको ऑन कर देंगे तो आपका Narzo N53 का फ़ोन 10 गुना बढ़ जाएगा। तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना है। और उसके नीचे चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग दिया है, तो इसे आपको बीच में रखना है। यदि केवल आप राइट और कर देंगे तो आपके राइट वाले यहाँ पे ईयरफोन में सुनाई देगा, लेफ्ट वाले में नहीं। तो यदि आप लेफ्ट और कर देंगे तो केवल लेफ्ट वाले में सुनाई देगा। बहुत लोगों के फ़ोन में ईयरफोन ख़राब हो जाता है, केवल एक और सुनाई देता हो है, तो वह यहाँ से ख़राब होता है। यदि आप इसे बीच में रखेंगे तो आपके दोनों ईयरफोन में सुनाई देगा। तो इसे बीच में करके अब आपको बैक आना है, मोनो ऑडियो को ऑन कर देना है। उसके बाद आपको आना है यहाँ पे अपने फ़ोन के यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में दोबारा, और यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट फ़ोन में जाके वर्जन पर जाने के बाद बिल्ड नंबर देगा, 7 बार क्लिक करेंगे डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। तो अब आपको नीचे आना है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, यह मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया होगा, यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होगा। आपके फ़ोन में डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम दिया होगा, किसी फ़ोन में डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम होता है तो आपको ऑन कर देना है। मेरे में इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम है, तो आपके में डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम होगा, उसे ऑन कर देना है। उसके बाद आपका Narzo N53 का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा, 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो यही तीनों बस आपको सेटिंग करना है, उसके बाद आपका आवाज़ का प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वाचिंग।